इब्राहिम डर के जा रहा आया बोले चली इब्राहिम आइयो इब्राहिम डर के इब्राहिम आंदे कुकड़ी इस टाइम अगली सुबह हो गई है, ठीक है। और ये दो बच्चे आए हैं। हाँ जी, बादशाह तोती, क्या नाम तोती है? अरहम और क्या नाम है? अरसलान और अरहम। और अब मैं आपको दिखाता हूँ अभी इस टाइम कितना गंदा हुआ है ये देखो यहाँ पे ये सारा सामान पड़ा है। अभी इसको हम सारा साफ करेंगे, ठीक है। अब करते हैं साथ साथ आपको दिखाते हैं। चलो पहले आप दोनों ट्रॉफी उठाओ और इधर रखो। अभी ये ट्रॉफी उठाए, ध्यान से तोड़ना ना। ये भाई मेरी क्रिकेट की ट्रॉफी है, ये मेरी क्रिकेट की ट्रॉफियां जो मैंने जीती हैं, ठीक है। अब ये रखेंगे इधर। अब सारा ये हम साफ करेंगे। इसको हमने जब ये साफ होना है, इसके बाद हमने इसको वो करवाना है, इसका काम करवाना है। वाह जी वाह, ये बच्चा है, शाबाश शाबाश शाबाश। तोड़ना देंगे भाई इसका ना। ये वाशरूम में मतलब स्टार्ट करवाना है, ठीक है। ये और ये यहाँ पे इसका सामान वगैरह हर चीज आई हुई है, और ये इसको हमने करवाना है स्टार्ट, ठीक है। करो भाई, थोड़ा वो गंदा ये जो पानी से साफ होने वाला है, बाकी सारा साफ हो चुका है। फिर अस्सलाम वालेकुम चदड़ भाई की हाल है, हसन रजा साहब की हाल है, ज़िया भाई और भाईजान, ये तो आपको पता है भाई। और भाईजान ये भाई आए साढ़े घर मेहमान, इनको हम दिखाने जा रहे हैं अपनी भैंस, ठीक है। आओ यार, जो हमने कल ली है इंशाल्लाह। चलो यार निकल भाई हसन भाई, निकालो मोटरसाइकिल यार। आए हमारे साथ आ जाओ भाई आप। नहीं अच्छा, अपनी बाइक पे आएंगे आप? चलो यार। इनको पहले हम अपने दिखाने हैं अपनी घोड़ी और घोड़ा। ये भाईजान हमारी घोड़ी है और ये बुल्ले का घोड़ा है। बुल्ले ये बुल्ले का घोड़ा। ये देखो भाई हमारे पास हाँ चल लेना झूठा नहीं ध्यान दे चदा मन का पापा चोए तो मैं सकते तू बाहर ना घोड़ी बाओ बढ़िया लग ये वो भाई वो तो बोले तू अपने घोड़े का इंट्रोडक्शन कराना यार। बोले किथों लिया सी? ये पंगे ले रहे हैं। ये भाई हमारे मेहमान आए हैं, हसन रजा भाई भाई के साथ है। इनके क्या लगते हैं आपके भाई? कजन है। कजन भाई, दोनों भाई कजन कजन है। और हम इन्हें अच्छा भाई हम तुझे कितने जाना, बंगले या कुत्ते शुत्ते देखने हैं? चलो बंगले चलते हैं। और ज्यादा बड़ा किसी और दे आप अपने वेखेंगे इंशाल्लाह किसी दिन। इत्थे बनाना है चदड़, है जगह नहीं बनी हुई। हां जी माशाल्लाह, इत्थे आप बनाने हैं जेड़ा तू आंदा पे जू। भाई चदड़ कह रहे जू बनाओ यार, है भाई? हां जी भाई इंशाल्लाह बनाएंगे भाई। अभी ये भाई हमारी गाड़ी बाहर नहीं करी और हम दरवाजा वगैरह फेर लें। ये दरवाजा फेर के निकलते हैं जी, बिस्मिल्लाह करके। हम आपको ये बता दें हमारे मेहमान गाड़ी के अंदर बैठे हैं और इस जगह पे हमने जू शू बनाना है। और बाकी हम आपको ये बताते हैं हम इस टाइम जा रहे हैं उनको विजिट करवाने बंगले का। बंगला उनको दिखाते हैं, हमारे घर के पास है और आपको दिखाते हैं सारा, आप भी व्यू करें और अच्छा लगेगा इंशाल्लाह। तो लाइक सब्सक्राइब करना चलते हैं। अल्लाह हाफिज़। चदर भाई को हमें दिखाना है बंगला। ये कहता है यार ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਥੇ ਹੈ ਨਾ? ਹਾਂ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ? कहाँ वाला बंगला सही हो गया। किधर लाएंगे भाई? हमारा एक बच्चा इन्होंने किडनैप कर लिया, बहुत खूबसूरत बच्चा था। चुप कर बे कुत्ते। वो जा रहे सामने। वो भाई भैया हम आपको एक बात बताएं, हमने कैंप करना है, ठीक है। वो जगह होगी हसन लोग का ना, एक बाग है, किस चीज के दरख्त लगे हैं? माल्टे के दरख्त लगे हैं, ठीक है। वहाँ पे हमने कैंप करना है और हम आपको इंशाल्लाह दिखाएंगे, वो भी अच्छा लगेगा आपको। ये भाई हमारी क्या है चाल, इंजॉय करें सीन।
अस्सलाम वालेकुम भाई, आप हमें वोट करो। कोई अगर 2-3 कमेंट भी आएंगे ना कि इधर कैंप करो, इसके अंदर ये देखो कैसी जगह है। अगर यहाँ पे कैंप करने की भी अगर कमेंट आ गया, हम यहीं पे कैंप करेंगे, ठीक है। और इनको तो मैं ले ही आऊंगा, इन्होंने मेरी बात मान ही लेनी है कैसे ना कैसे। दरख्त तो देखो ये कितनी ड्रोनी जगह है। दिन में डर लग रहा है, रात को क्या इधर भाई दिन में माहौल चेक करो, कैसे बंदा इधर कैंप करेगा। इधर मैं तो भाई समझो वाशरूम मेरा तो होना ही नहीं, ना घर जाके ही होगा, इधर तो कभी नहीं मैं कर सकूंगा, इतनी ड्रोनी जगह है, ठीक है। बाकी अंदर अभी जाके खाते हैं आपको। ये आ गई हमारी गाड़ी भी। ये भाई यहाँ पे कैंप हो सकता है, बहुत मुश्किल है चद्दड़, बहुत मुश्किल है कैंप। ओए होए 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 होए, इधर चद्दड़ अगर लाइट होगी फिर कैंप होगा, अगर इधर लाइट होगी तो फिर कैंप होगा, वरना कैंप नहीं होगा। ओए होए होए, सांप, चूहे, बिच्छू, पता नहीं क्या क्या चीज होगी यहाँ पे। अल्लाह खैर। अभी हम आपको विजिट करवा रहे हैं मस्जिद का। नहीं हुने बनी है, हुने बनी है, क्यों बाले नु पे बाले पे हुने 30 साल पहले बनी है। अभी हम घर बैक जा रहे हैं, वापस जा रहे हैं, बैक टू होम। और ये ज़ियार अब्दुल्ला होंगे दोनों। चलो जी। A few minutes. भाई इस भाई ने कहा हमने वो हमारे इस भाई ने कहा हमने कुत्ते शुत्ते देखने हैं। आ जाओ भाई जान, फिर आ जाओ, चलिए अंदर यार, दिखाते हैं आपको। हसन भाई गाल सुन इधर आओ। बोतल शुबोतल हसन भाई को इसकी इन्फॉर्मेशन सारी बताएगा हमें। कौन कौन से भाई? ये उड़ाई वाले, वो सामने वाले, और ये जो इधर है सारे उड़ाई वाले, सारे इधर वाले, इधर वाले हसन, यही माशाल्लाह अच्छे। चेक करो। अच्छा सारी ये भाई शौक है मामू कशू का। और अगे हाथ में खाने कुत्ते खाने उधर आजा। वो जी कुत्ता है मोटू, मोटू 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 भाई चेक करो कुत्ता। एक और भी एक वो है, वो बहुत तगड़ा है ओला, तुम दिखाने आगे आ जाओ, चेक करो। भाई ने लड़ाई वास्ते रखे हुए ने, नहीं कुछ अंदा है। आजा चंद्र आजा, कुछ नहीं आता। मोटू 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 चद्दर है देख, इधर निशान है लड़ के हुए ने भाई। सेहत चेक करो माशा, साडी बनाई वीडियो। यार एक ही इनकी बैक साइड में ना बचपन में कुत्ते ने जाके मारी था, डरता है अभी अंदर ही नहीं है कुत्ता। पहले भी आया अगला भाई, ओए ओला सही आ जा। इनका की नाम है जी? चाकू। ऐ चाकू उस्ताद है हसन, इंदे हथ ना फेरी यार, तेरा हथ पका देगा ही। ओए तू फेर सारा आपको तो डर लगता भाई हसन। वाह यो जरो हाथ फेरी बोले, हाथ फेरी भरा जी उनका नहीं उत्तो नहीं निकल सकता। ओ ये देखिए देखिए, ओ चेक कर, हाथ काट रहे आता ही कुत्ती है। और साथ वाले को कुक्कड़ काट ला ये एक, चेक करो भाई। इधर और नो यार इब्राहिम ना कर यार, बच्चे ना मार। वो हम 2 खुदे देखे, अभी ये देखो 1 2 3 4 5 और ये 6। बुआ फेर दे, बुआ फेर दे।
थोड़ा थोड़ा इब्राहिम डर के जा रहा है। आया बोले चली इब्राहिम आइयो छोड़ गया। ये डर रहे हैं भाई भी डर आज बुआ ओके उस्ताद जी उस्ताद इंशाल्लाह 1-2 दिन तक ये भी डर गया इब्राहिम भी डर गया चंदा तो मैं पहले ही भज जाए हैं। चलो मोड़ते हैं जी फिर निकलते हैं ठीक है हम चलते हैं अब घर ठीक है कुछ खिलाते पिलाते हैं नहीं बस लो ऐसे कैसे यार ये भाई चटनी घर की ये तो घर की चटनी है और ये फ्रूट शूट और बोतल है और बाकी समोसे हैं भाई जान खाना भी बने दसो यार नहीं बात नहीं हाँ खाना यार अभी नाश्ता ही किया अभी हम अच्छा 12 बजे बहुत अभी भाई 2-3 का ये चेक करो अपना रेडी है जी ये खाना खा ले फिर हम लोग का एंड करते हैं। व्लॉग का एंड है और लाइक सब्सक्राइब करना अल्लाह हाफिज़।